आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ और खुदावंद करीम से आपकी अच्छी खैरियत मतलूब रखता हूँ। सही है। हमारा जो है अभी आजकल टॉपिक 2-3 दिन से चल रहा है वायरल फ़ीवर का। सही है। तो उल्टी वाले बुखार के बारे में मैं आपको दवाइयाँ बता चुका हूँ, पेट दर्द वाले बुखार की, जिस्म दर्द वाले बुखार की, नज़ला खांसी बुखार की, गला ख़राब वाले बुखार की, ये सारी दवाई की जो है तफ़सील वायरल की और उसका इलाज और उसकी दवाई सारी मैं बता चुका हूँ। उनकी पिक्चर्स आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, क्योंकि हर दवाई की जो है मैं फ़िज़िकली तौर पे आपको दवाई नहीं दिखा सकता हूँ। तो उसकी जो है वीडियो के आखिर में आप सब लोग जानते हैं, जो मेरे व्यूअर्स हैं, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, उनको पता है कि वीडियो के आखिर में मैं पिक्चर जो है वो शेयर कर दूँगा। तो इन दवाइयों की पिक्चर भी आपको वीडियो के आखिर में मिल जाएगी। इस वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो है खांसी। खांसी के साथ बुखार, जो बुखार में शदीद खांसी हो रही है और कुछ गले में ख़राबी भी महसूस हो रही है। सही है। गला ख़राब, शदीद खांसी और बुखार। सही है। ये वायरल फैला हुआ है। सही है। तो ये इसका वही वायरल है ये जिसकी वजह से लोगों को नज़ला खांसी बुखार भी हो रहा है, पेट दर्द बुखार भी हो रहा है और उल्टी बुखार भी हो रहा है। ये एक ही वायरल है, सारा एक ही वायरल है। सब में एंटीबायोटिक खानी पड़ेगी, लेकिन एक एंटीबायोटिक सब में फ़ायदा नहीं कर रही है। सही है। तो इसलिए अलग अलग अलामत में अलग अलग एंटीबायोटिक और अलग अलग दवाइयाँ जो है वो देनी पड़ रही है, क्योंकि बड़ा ढीठ किस्म का ये वायरल पैदा हुआ है, क्योंकि मौसम भी चेंज हो रहा है। एक वजह ये है और दूसरी बड़ी वजह ये है कि बहुत बारिशें हुई हैं, जिसकी वजह से पानी खड़ा हुआ है शहरों में। गटर का पानी, उसके साथ बारिश का पानी कम है, गटर का पानी उसमें ज़्यादा है, जिसकी वजह से सारा पानी जरासीम आलूदा हो चुका है। सही है। उसमें मक्खियाँ बैठ रही हैं, मच्छर बैठ रहे हैं। वो जो कार्बन डाइऑक्साइड खारिज कर रहे हैं, वो दरख्त जो है इनहेल कर रहे हैं, फिर जो है वो ऑक्सीजन भी जो है वो वायरल वाला खारिज कर रहे हैं। सही है। मच्छर मक्खी जो है उससे इंसान मुतासिर हो रहे हैं। मच्छर काटता है इंसान को, मक्खी खाने वगैरह में बैठती है, मक्खियाँ भी अक्सर काटती हैं। सही है। और फिर सांस लेते हैं तो इनहेल करते हैं, तो वो वायरल वाला जो है ऑक्सीजन हम इनहेल कर रहे हैं। सही है। उसकी वजह से बीमार पड़ रहे हैं। सही है। तो अच्छी बात है, वायरल जब फैले तो इंसान को बीमार पड़ना चाहिए। क़ुव्वत मदाफ़त इतनी मजबूत नहीं होनी चाहिए कि इंसान उसको बर्दाश्त करता रहे, फिर वो इंसान एक ही बार बीमार पड़ता है और फिर 1 महीना 2 महीने के लिए लंबा बीमार पड़ता है। तो मेरे हिसाब से जो है वो बीमार पड़ना जो है वो बेहतर है बमुकाबला उसके जो लोग 5-5 साल 10-10 साल बीमार नहीं पड़ते हैं। सही है। ये कोई अच्छी बात नहीं है कि मैं बीमार पड़ता ही नहीं हूँ, जो ये सोचता है वो गलत सोचता है। सही है। इंसान को नज़ला खांसी बुखार जैसी अलामत होनी चाहिए, ये सेहतमंदी की अलामत है और आपके मुनासिब क़ुव्वत मदाफ़त होने की भी अलामत है। बहुत से लोग भी जो है क़ुव्वत मदाफ़त एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मजबूत होती है, लेकिन जब वो टूटते हैं, जब वो क़ुव्वत मदाफ़त टूटती है तो फिर वो 1, 2, 3 महीने से पहले सही नहीं होते हैं। तो बेहतर मेरे हिसाब से ये है कि जो लोग बीमार पड़ते हैं वो ज़्यादा सेहतमंद हैं बनिस्बत उनके जो लोग बीमार नहीं पड़ते हैं, जिनके ऊपर ज़्यादा वायरल असरअंदाज नहीं होता है। बहरहाल चलते हैं अपने मौजू की तरफ। खांसी, गला ख़राब और बुखार जिन लोगों को पाया जा रहा है आजकल के मौसम में, सही है, उनके लिए मैं दवाइयाँ बताने जा रहा हूँ। सही है। तो खांसी, गला ख़राब और बुखार, सही है, इसके लिए जो है आपने टैबलेट इस्तेमाल करनी है। टैबलेट क्लैरिटेक 500 mg की। दोबारा सुन लें, टैबलेट क्लैरिटेक 500 mg की। क्लेथ्रोमाइसिन इसका फार्मूला है। गेट्स कंपनी की ये दवाई है। सही है। बहुत ज़बरदस्त कंपनी है गेट्स, और ये बहुत ज़बरदस्त दवाई है क्लैरिटेक। सही है। 500 mg में इसको आप लें। सही है। मुख्तलिफ पावर्स में ये आती है, लेकिन अभी के वायरल के लिए टैबलेट क्लैरिटेक को आप 500 mg में लें। क्लेथ्रोमाइसिन इसका फार्मूला है। 500 mg में इसको लें। सही है। खांसी और गले ख़राबी के लिए बेहतरीन दवाई है। सही है। इसके साथ जो है आप एक सिरप लें, हाइड्रीलिन सिरप लें, कफ सिरप। मेडिकल स्टोर से परचेस करते हुए आप बता दें कि हाइड्रीलिन मुझे कफ सिरप चाहिए, और अगर किसी को खुश्क खांसी है तो वो बता दें कि हाइड्रीलिन मेरे को खुश्क खांसी के लिए चाहिए। तो ये बुखार जो आ रहा है आपको खांसी और गले की ख़राबी की वजह से, इसमें गला कम ख़राब हो और खांसी ज़्यादा हो, सही है, या गला ज़्यादा ख़राब हो और खांसी भी ज़्यादा हो, या दोनों बराबर हो, यानी गला ख़राब और खांसी दोनों की वजह से जो बुखार आ रहा है, उसके लिए आप क्लैरिटेक 500 mg की एक टैबलेट रोज़ाना रात में लें। सही है। इसके साथ 3 टाइम जो है आप सिरप ले लें हाइड्रीलिन। सही है। और एक टैबलेट आती है सॉफ्टिन एंटी एलर्जिक, वो भी आप चाहें तो क्लैरिटेक के साथ ले लें। सही है। सॉफ्टिन बहुत अच्छी दवाई है। सही है। और इसका रिजल्ट बहुत अच्छा देखा गया है। मल्टीनेशनल कंपनी की दवाई है सॉफ्टिन, बैरिक कंपनी की दवाई है। सही है। लोराटाडाइन इसका फार्मूला है सॉफ्टिन का। तो आप एक काम करें, बेहतर यही रहेगा आपके लिए कि आप जो है क्लैरिटेक लें रात में एक। सही है। 500 mg की टैबलेट, इसके साथ एक टैबलेट सॉफ्टिन लें। सही है। इससे तो आपका गला ख़राब, खांसी वगैरह सारा वायरल इन्फेक्शन जो है वो इसको जड़ से ख़त्म कर देगा। सही है। खांसी के लिए आप हाइड्रीलिन सिरप लें। अगर खांसी खुश्क है
तो आप खुश खांसी का बता के ले लें, हाइड्रीन दोनों में आता है, खुश खांसी के लिए भी आता है और बलगम वाली खांसी के लिए भी, तर खांसी के लिए भी आता है। और अगर आपको बलगम वाली खांसी की है तो बता के ले लेंगे हाइड्रीन बलगम वाली खांसी के लिए दे दें या हाइड्रीन आप खुश खांसी के लिए दे दें। सही है। तो आपको 3 दवाइयाँ इस्तेमाल करनी है, क्लैरिटेक 500 mg सॉफ्टिन टैबलेट, सही है, 10 mg की, और जो है आपने सिरप लेना है, सिरप हाइड्रीन, सही है, सिरिल कंपनी का सिरप है, बहुत अच्छा सिरप है ये, एमिनोफाइलिन इसका फार्मूला है, बहुत बेहतरीन दवाई है ये, सही है। तो बुखार, खांसी, गला ख़राब के लिए जो है ये बेहतरीन दवाइयाँ हैं। खांसी हो, गला ख़राब हो, सही है, गले की खराबी की वजह से खांसी हो, सही है, या खांसी की वजह से गला ख़राब हो, सब में ये जो है ये क्लेथ्रोमाइसिन जो है वो फ़ायदा करती है। इसके साथ सॉफ्टिन का जो है कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है, सही है। लोराटाटाइन जो है एंटी एलर्जी के, सॉफ्टिन बहुत बेहतरीन एंटी एलर्जी के, सही है। इन दोनों से आपका गला ख़राब, खांसी, अगर नज़ला ज़ुकाम है तो वो भी इसमें सही हो जाएगा। और बुखार के लिए जो है आप सिंपली 2 पैनाडोल लें हल्के ज़रूरत। जब आपको बुखार चढ़ता है सिर्फ उस वक्त आप 2 टैबलेट पैनाडोल लें, सही है। पैनाडोल जो है वो आपका बुखार उतार देगी, और पैनाडोल का मैं आपको दौरानिया बता दूँ कि पैनाडोल 4 घंटे से पहले दोबारा नहीं ली जा सकती है। तो 2 टैबलेट खाने के बाद कम से कम 4 घंटे के बाद आप दोबारा पैनाडोल खा सकते हैं। और पैनाडोल इतनी अच्छी दवाई है कि वो 6-8 घंटे से पहले दोबारा बुखार चढ़ने भी नहीं देती है। अगर किसी साहिबान को जो है 4 घंटे के अंदर बुखार चढ़ जाता है तो उसकी शिद्दत बहुत कम होगी, 99 से अबव नहीं होगा वो फीवर, तो वो थोड़ा सा तहम्मुल रखें, सब्र करें थोड़ा सा, 4 घंटे पूरे होने के बाद 2 पैनाडोल मज़ीद खा लें। तो इस बुखार में जो है पैनाडोल का तरीके इस्तेमाल ये रहेगा कि पैनाडोल हल्के ज़रूरत लेनी है जिस वक्त बुखार आता है सिर्फ उस वक्त, सही है। और गले की खराबी और खांसी के लिए आपने जो लेनी है वो लेनी है क्लैरिटेक टैबलेट 500 mg की, गैस फार्मा की, सही है। सॉफ्टिन टैबलेट आपने लेनी है, बैरिक की 10 mg की आती है ये भी रात में एक लेनी है। और आपने हाइड्रीन सिरप जो है खुश खांसी का, तो खुश खांसी बता के ले लें। तर खांसी है, जो तर खांसी यानी बलगम वाली खांसी है तो बलगम वाली खांसी बता के ले लें। आपको पिक्चर जो है एंड में जो है वीडियो की मिल जाएगी, सही है। ये था बुखार, खांसी, गला ख़राब, सही है। अगर नज़ला ज़ुकाम भी है तो उसके लिए ये दवाइयाँ थी, सही है। इसका तरीका इस्तेमाल आपको मैंने बता दिया, पैनाडोल हल्की ज़रूरत, बाकी दोनों क्लैरिटेक और सॉफ्टिन जो है वो सिर्फ रात के खाने के बाद 1-1 टैबलेट 24 घंटे में, और हाइड्रीन 2-2 चम्मच सिरप 3 टाइम, ठीक है। हाइड्रीन के अंदर नींद नहीं है, आप आराम से 2-2 चम्मच 3 टाइम पी सकते हैं, सही है। नींद की कोई दवाई नहीं है इसके अंदर, सही है। सकून की कोई भी सॉल्ट इसके अंदर सिरप में नहीं पाया जाता है। तो कोर्स इसका आपने ये करना है कि अगर आप मुनासिब यानी 50% इन्फेक्टेड है तो आपने 3 दिन ये दवाई खा लेनी है, इंशाल्लाह 3 दिन में आप बिल्कुल सही हो जाएंगे। और अगर 1 दिन में भी तबीयत आपकी सही हो जाती है तो आपने 3 दिन का कोर्स जो है वो इसका पूरा करना है। 3 दिन का कोर्स जो है वो पूरा करने से पहले अगर आप दवाई को छोड़ देते हैं तो इससे होता ये है कि वायरल जो है आपके ऊपर दोबारा इफेक्टिव हो जाता है, आपके ऊपर दोबारा असरअंदाज हो जाता है। तो आपने जो है अगर तबीयत 1 दिन में भी सही हो जाती है तो आपने 3 दिन तक ये दवाई का मुसलसल इस्तेमाल जारी रखना है। जो सिर्फ जो है क्लैरिटेक 3 टैबलेट होगी और सॉफ्टिन भी 3 टैबलेट होगी और 1 शीशी हाइड्रीन आपकी होगी। पैनाडोल तो हर घर में मौजूद रहती है, तो आपने इस तरह से इसको इस्तेमाल करनी है। और अगर 3 दिन के बाद भी आप महसूस करते हैं कि 19-20 अभी फ़र्क है तो आपने इसको 5 दिन इस्तेमाल कर लेनी है। 5 दिन में इंशाल्लाह ये मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो जाएगी। 95% लोगों में अभी वायरल में यही देखा जा रहा है कि 3 से 5 दिन के अंदर जो है उनकी अलामत बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, वायरल बिल्कुल मर जाता है, डेड हो जाता है और इंसान जो है बिल्कुल सेहतमंद हो जाता है। 5% में ये देखा गया है कि 5 दिन में भी उनकी 19-20 तबीयत रहती है, उनकी थोड़ी सी कसर रहती है। तो फिर वो ये है कि इस दवाइयों का इस्तेमाल जो है 7 दिन करना पड़ता है। 7 दिन का इसका सबसे बड़ा कोर्स है। तो 7 दिन के अंदर जो है ये आपकी अलामत को बिल्कुल ख़त्म कर देती है, जड़ से ख़त्म कर देती है। लेकिन वो 5% लोग बहुत कम है। 95% में यही है कि 3 दिन और 5 दिन में जो है अलामत बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, वायरल बिल्कुल ख़त्म हो जाता है और इंसानी तबीयत बिल्कुल सही हो जाती है। और जो 5% के लोग हैं वो 5 दिन में अगर सही नहीं होते हैं तो फिर वो इसको 7 दिन कंटिन्यू रख लें। इस चीज़ को संजीदा लें, ये दवाइयाँ खाना ज़रूरी हैं क्योंकि वायरल बहुत बुरी तरह से फैला हुआ है। इसमें अक्सर करोड़ों में, लाखों में ये भी देखा गया है कि किसी की जान भी चली जाती है। सही, ये इतना इफेक्टिव भी कभी कभी हो जाता है, तो इसमें लापरवाही ना करें। सही, एंटीबायोटिक खाएँ, एंटीबायोटिक के बगैर ये सही नहीं होगा। और एक ही एंटीबायोटिक हर अलामत में, यानी पेट दर्द में, उल्टी में या खांसी में, नज़ला जुकाम में काम नहीं आ रही है। इसके लिए अलग अलग एंटीबायोटिक्स खानी पड़ रही हैं। तो ये मैंने आपको बताया था कि खांसी, गला ख़राब और बुखार का इलाज, मुकम्मल इलाज। सही है। अभी 1-2 दिन हम और मज़ीद वीडियोज़ डालेंगे जो वायरल की, और हमारे पास जो है वो आ रही है, क्या कहते हैं, कंप्लेन कह लें आप उसको, या क्या कहते हैं आप वो कह लें, मैसेज कह लें। हाँ, मैसेज आ रहे हैं, हमारे मैसेज आ रहे हैं। सही है। इससे हट के भी कुछ अलामतें लोगों में पाई गई हैं जो कम लोगों में हो रही है लेकिन हैं।
तो कल परसों में इंशाल्लाह उसकी भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुँच सके। इन्फॉर्मेशन है, ये मालूमात है, सदका जारिया है, मेरे से आप तक पहुँचेगी, आपसे जो है वो किसी और तक पहुँचेगी, किसी को इससे सवाब फ़ायदा हो जाएगा तो इंशाल्लाह सबको ही सवाब मिलेगा। तो ये दोस्ती है, इसको शेयर किया कीजिए और अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की बटन को दबा दें, वीडियो को पूरा व्यू किया करें ताकि आप दवाई की जो है तरीक़ेकार को, दवाई के कंपनी को, दवाइयों को मुकम्मल तौर पर समझ सकें और ये समझ सकें कि ये किस बीमारी के लिए और ये क्या फ़ायदा करती है। ये बहुत अच्छी मालूमात होती हैं, आपको किसी डॉक्टर की मोहताजी नहीं रहती है। कभी कभी ऐसा होता है कि बेटाइम इंसान की तबीयत ख़राब हो जाती है जिसका कोई प्राइवेट क्लिनिक खुला हुआ नहीं होता है और आपको अस्पतालों को रुख करना पड़ता है जहाँ हज़ारों रुपये खड़े खड़े खर्च हो जाते हैं। तो ऐसी वीडियोज़ को देखा करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें, सब्सक्राइब किया करें, क्योंकि ये बीमारी इंसान की ज़िंदगी का हिस्सा है। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।